आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाना मत भूलिए, और ये एकदम फ्री है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं डॉक्टर दीप्ति। जैसे कि हम सभी जानते हैं, बहुत तेज़ी से बहुत कड़ाकेदार ठंड सर्दियां शुरू हो चुकी है। बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगी है और जैसे ही ठंड शुरू होती है वैसे ही हमें हमारे घर में और हमें कुछ ना कुछ बीमारियां घेर लेती हैं, जिसमें सबसे कॉमन होती है सर्दी खांसी। तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसी से बचाव के तरीके बताऊँगी और उनकी कुछ होम्योपैथी मेडिसिन बताऊँगी। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। और आपसे मैं सबसे ये वीडियो शुरू करने से पहले ये कहना चाहती हूँ कि यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर कीजिए, बहुत सारा लाइक कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा है। और आपको मुझसे कोई और किसी बीमारी के बारे में यदि जानना है तो आप वो भी मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सर्दियों में जो सबसे कॉमन जो बीमारी होती है या सबसे ज़्यादा तकलीफ जो कॉमन होती है वो होती है सर्दी खांसी होना। और सबसे ज़्यादा सर्दियों में बच्चों को ठंड के मौसम में ये बीमारी बहुत जल्दी घेर लेती है। बहुत ही जल्दी हमारे घर के बच्चे सर्दी या खांसी से की चपेट में आ जाते हैं। और ऐसे वक्त में सर्दी होना, खांसी होना, सांस लेने में दिक्कत होना, ये सभी बातें आपको देखने को मिलती है। तो ये सब चीज़ों से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए, कुछ बातों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि सर्दी के मौसम में कोशिश करें अधिक से अधिक गर्म रहने की, गर्म कपड़े अधिक पहने जिससे कि आपको सर्दी होने की संभावना ना हो सके। घर के बच्चों को भी गर्म कपड़े पहना के रखें, उन्हें पूरा कवर करके रखें ताकि उन्हें सर्दी ना हो। इसके अलावा सुबह उठकर 2 गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पिए। बच्चों को भी गुनगुना पानी दिया जा सकता है। गुनगुना पानी पीने से आपको कब्जियत की प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ठंड में अक्सर कब्जियत की प्रॉब्लम हो जाया करती है। तो यदि आप सुबह-सुबह 2 गिलास गुनगुना पानी पीते हैं तो आपको ये समस्या भी नहीं होगी। इसके साथ ही गर्म पानी पीने से आपके शरीर में गर्माहट भी बनी रहती है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए, वो है खाना खाने से पहले आपके हाथों को अच्छे से किसी एंटी बैक्टीरियल हैंड वॉश से ज़रूर धोएं, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो खांसी होने की, सर्दी होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि बैक्टीरिया जो होते हैं ज़्यादातर हमारे हाथों से ही हमारे शरीर के अंदर जाते हैं। तो आप तो ध्यान रखिए, साथ ही साथ आपके घर के बच्चों को भी इस बात का ध्यान रखें कि उनके हैंड वॉश होने के बाद ही वो कुछ अपने हाथों से कुछ खाएं। तो बच्चों के लिए भी आपको ये इस बात का ध्यान बहुत ज़्यादा रखना ज़रूरी है। अब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं तो मैं आपको एक होम्योपैथी मेडिसिन बताती हूँ जो आपकी सर्दी खांसी से आपको बचाव करवाती हैं। तो आप इन मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये अब बढ़ते हैं होम्योपैथी मेडिसिन की तरफ। तो प्रिवेंशन की बात करते हैं तो मैं आपको प्रिवेंटिव एक मेडिसिन बताती हूँ जो आपको पहले ही यूज़ करनी है, जिससे आपको सर्दी खांसी नहीं हो पाएगी। वो है इश्चिनीशिया क्यू यानी कि मदर टिंचर। इसकी इमेज आपको स्क्रीन पे मैं दिखा दूंगी। ये जो मेडिसिन होती है ये सर्दियों में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। अच्छी कंपनी की मेडिसिन लें, एसबीएल की लें या रेगबेक की लें या जर्मनी की लें, शोबे कंपनी की लें। अच्छी कंपनी की मेडिसिन आपको लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अच्छे रिजल्ट के लिए। ये दवाई जो होती है ये शरीर में आपके इम्यून पावर को बहुत बढ़ाने का काम करती है। स्पेशली बच्चों में ये बहुत ज़्यादा अच्छे से असर दिखाती है। तो ये मेडिसिन आपको आपके बच्चे को देना चाहिए उनकी इम्यून पावर को बढ़ाने के लिए, क्योंकि यदि इम्यून पावर हमारा कम होता है, बच्चों का कम होता है, तो जल्दी ही वो बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। तो ये मेडिसिन जो होती है वो इम्यून पावर को बढ़ाने का काम करती है। जिन लोगों को ठंड लग जाती है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा असरदायक मेडिसिन होती है। अब इसे लेना कैसे है? आधा कप पानी लेना है आपको और उसकी 10 बूंद आपको उस पानी में डालनी है और उसको आपको दिन में 3 बार लेना है। ये मेडिसिन आपको सर्दी खांसी होने से बचाएगी, ठंड लगने से बचाएगी। इसके बाद में दूसरी मेडिसिन के बारे में बात करते हैं, वो है एकोनाइट। इसे 30 पोटेंसी में लेना है। अगर ठंड के मौसम में अचानक बाहर जाने से आपको सर्दी हो जाए, आपकी नाक बहने लगे, आपको ठंड लग जाए, तो ये मेडिसिन बहुत ही कारगर साबित होती है। अगर बच्चों को सर्दी हो गई है तो इसकी 1 बूंद आप दिन भर में बच्चे को 3 से 4 बार दे सकते हैं और बड़ों को इसकी 2 बूंद आप दिन भर में 3 से 4 बार दे सकते हैं। जैसे ही आप ये दवाई देंगे तो ये दवा बहुत ही जल्दी तुरंत ही आपका अपना असर दिखाने लगती है। बस हमेशा ध्यान रखें कि पहली स्टेज जो होती है जिस पे आपको सर्दी खांसी हो जाती है और यदि आपको इसके साथ बुखार भी है तो एकोनाइट जो होती है वो बहुत अच्छा असर दिखाती है, बहुत ज़्यादा लाभदायक होती है। उसके बाद हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है काली बाइक्रोम। इसे भी 30 पोटेंसी में लेना है और दूसरी मेडिसिन है एलियम सेपा 30 पोटेंसी में। ये दोनों को मिक्स कर लेना है।
अगर आपको ठंड के साथ छींकें बहुत ज़्यादा आ रही हैं तो ये दोनों ही मेडिसिन का जो कॉम्बिनेशन होता है बहुत ही असरदायक होता है। इसकी 2-2 बूंद आपको दिन भर में 3 से 4 बार लेनी है। और यदि बच्चों को सर्दी हुई है और उनको छींकें आ रही हैं, नाक बह रही है, तो उनको 1 बूंद आपको दिन भर में 3 बार देनी है। ये दोनों ही दवाइयों का कॉम्बिनेशन सर्दी के लिए, छींक आने के लिए, नाक बहने के लिए बहुत ही ज़्यादा असरदायक मेडिसिन होती है। इसके बाद में हमारी अगली मेडिसिन है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5। यह दवा सर्दी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। आप चाहें तो यदि आपको सर्दी हो जाती है, आपको ठंड लग जाती है, तो आप इस मेडिसिन का भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी 3-3 गोली आपको बच्चे को दिन में 3 बार देनी है। और यदि बड़ों को सर्दी हो जाती है तो इसकी 6 गोली आपको दिन भर में 3 बार लेनी है। यदि आपको कफ हो जाते हैं तो आपको उसके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है, वो है इपिकॉक 30। ये बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा असरदायक होती है और इसे बड़े भी ले सकते हैं, तो दोनों में ही ये बहुत अच्छा असर करती है यदि आपको कफ हुआ है तो। अगर बच्चों में कफ हुआ है तो उसकी 6 CH की पोटेंसी देना ज़्यादा फायदेमंद होता है, तो उसकी 2 बूंद आपको दिन में 3 बार बच्चों को देनी चाहिए। और यदि बड़े को कफ हुआ है तो उनको 30 CH की पोटेंसी को 2 बूंद दिन में 3 बार लेनी चाहिए। उसके बाद हमारी अगली मेडिसिन है एंटीमटार। इसे 30 CH पोटेंशियल में लेना है। ये भी कफ के केस के लिए केसेस में बहुत ज़्यादा लाभदायक मेडिसिन होती है। ये दवाई कफ जमने के लिए बहुत ही ज़्यादा असरदायक होती है। यदि बहुत ज़्यादा कफ जम गए हैं, बहुत ज़्यादा घरघराहट की आवाज़ आ रही है, स्पेशली बच्चों में ऐसा होता है कि उन्हें सर्दी हो जाती है, कफ हो जाते हैं, तो जब वो सांस लेते हैं तो उनकी घरघराहट की आवाज़ आ जाती है और छोटे बच्चे कफ निकाल नहीं पाते हैं, तो उनके लिए एंटीमटार बहुत अच्छी मेडिसिन होती है कफ निकालने के लिए। तो यदि कफ जम गए हैं तो आप एंटीमटार 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। तो ये दवाई यदि बड़ों में कफ जम गए हैं तो उनको 30 CH पोटेंसी लेनी है, उसकी 2 बूंद आपको दिन में 3 बार लेनी है। और यदि बच्चों में कफ जमने की प्रॉब्लम आपको समझ में आती है, कफ जम गए हैं सर्दी के साथ में, तो आप उनको उनमें 6 CH पोटेंसी को देना चाहिए। ये ज़्यादा फायदेमंद होती है और इसकी 2 बूंद आपको बच्चे को दिन में 3 बार देनी है। इसके बाद हमारी अगली मेडिसिन है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6। और ये खांसी के लिए बहुत ज़्यादा असरदायक मेडिसिन होती है। इसके पहले जो मैंने मेडिसिन बताई है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5, वो सर्दी के लिए है। और बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है खांसी के केसेस में। तो इसे कैसे लेना है, तो इसकी 3-3 गोलियां गुनगुने पानी के साथ बच्चों को देनी चाहिए और इसकी 6-6 गोलियां बड़ों को गुनगुने पानी के साथ में लेनी चाहिए। ये जितनी भी मेडिसिन मैंने आपको बताई है, ये सारी मेडिसिन लक्षणों के हिसाब से ही आपको लेनी है। अगर आपको सर्दी है, आपको खांसी या कफ नहीं है, तो आप सिर्फ सर्दी की दवाई लें। और यदि आपको सिर्फ खांसी है, कफ जमी है, तो आप सिर्फ उसकी दवाई लें, सर्दी की दवाई ना लें। और यदि आपकी समस्या या बच्चों की समस्या और मेडिसिन लेने के बाद में भी बढ़ती चली जाती है, तो किसी भी अच्छी होम्योपैथी डॉक्टर से आप सलाह लें। उनको जाके आप अपने बच्चों को और आप अपने आप को दिखाएं। ज़्यादा लापरवाही ना करें। होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। और इसके बाद मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।